नवरस का उपहार है ये गीत, गजल का प्यार है। सूफी बतियाए सबसे यहाँ ये दोहों की बौछार है। आध्यात्म से जोड़े सबको, आध्यात्म से जोड़े सबको, पावनता से गुलजार है। कविताओं की ये बयार है, ये काव्य कुंज रसधार है। कविताओं की ये बयार है, ये काव्य कुंज रसधार है। ये गीत गजल का प्यार है, ये काव्य कुंज रसधार है। पावनता से गुलजार है, ये काव्य कुंज रसधार है। काव्य कुंज की दीप शिखा लेकर एक बार फिर उपस्थित हुआ हूं मैं, राजीव शर्मा, आपकी अदालत में। और बात जब राष्ट्रीयता की होती है तो स्वाभाविक रूप से जिस सेगमेंट का ख्याल हमें हो आता है वो है राग देश। राग देश से आशय है कि हम यहाँ पर देश भक्ति के तराने छेड़ते हैं, यहाँ पर हम वतन परस्ती की बातें करते हैं, यहाँ पर हम वतन के लिए शिद्दत के साथ जिन्होंने शहादत दी है उन्हें सलाम करते हैं। और ये दीप शिखा प्रज्वलित करने के लिए हमारे बीच नीमच मध्य प्रदेश से दीप शिखा रावल जी उपस्थित हो रही है। और दीप शिखा जी क्या कहना चाहती है इस देशभक्त की कविता में, जो 15 अगस्त की स्टोरी को लेकर है। और आप जानते ही हैं कि 15 अगस्त हमारे लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये हमारा स्वतंत्रता दिवस तो है ही, साथ ही ये हमारा स्वाभिमान दिवस भी है। जय हिंद दोस्तों, मैं कवयित्री दीपशिखा रावल नीमच से आप सभी के बीच में इस देश के इतिहास का एक वो दिन जिसने स्वतंत्रता हमारे हाथों में रखी। स्वतंत्रता संग्राम काफ़ी लंबा था, किंतु एक दिन विशेष जिसे आज भी अगर हम याद करें तो हमारी आंखें नम हो जाती है। क्या है वो? अब तलक कचोटती देश की व्यथा कहूँ, आने वाली पीढ़ियों को देश की कथा कहूँ। कथा वो काल खंड की समय जहाँ पे रुक गया, कथा हिमाद्रि तुंग की गगन जहाँ पे झुक गया। जली हुई धरा मिली पलाश वाली आग से, स्वर्ण पथ खिले मिले बसंत वाली फाग से। देखता ही रह गया गलत विधान देश का, अमर शहीद लिख गए अमर निशान देश का। अमर शहीद लिख गए अमर निशान देश का, कि भोर की प्रभा खिली उदास मन विभोर था। भोर की प्रभा खिली उदास मन विभोर था, शांति की सलाखों मध्य आंधियों का शोर था। अनमने अधर हुए स्तब्ध शब्द मौन थे, मानचित्र का घटाते मानचित्र कौन थे। प्रश्न सूर्य से किया तो बोला डूब जाऊं क्या, शौर्य की कथा लिखूंगा मृत्यु गीत गाऊं क्या। विश्व में नहीं घटेगा दिव्यमान देश का, अमर शहीद लिख गए अमर निशान देश का। तय दिवस के पूर्व ही गगन का सूर्य ढल गया। कैसी थी वो शाम? तय दिवस के पूर्व ही गगन का सूर्य ढल गया, काली माँ के स्वर मुखर थे दृश्य ही बदल गया। चक्र चक्र व्यूह का हर सांस पे भारी पड़ा, मृत्यु देव सिर झुकाए बन के आभारी खड़ा। क्रांतिवीर रश्मियों की राह में गमन हुए, 3 पुत्र भारती की वेदी पे हवन हुए। रक्त कण चुका गए सही निदान देश का, अमर शहीद लिख गए अमर निशान देश का। अमर शहीद लिख गए अमर निशान देश का, कि सांझ आरती उतारे काल का खपर लिए। उम्र की मचान पर जिए मगर कहाँ जिए, रंग में बसंती चोले की अब न इनकलाब है। हौसलों में दिव्यता न तेज का प्रताप है, फांसियों को चूमती हवाओं से दिखो जरा। भारती के पुत्रों की यश प्रथा लिखो जरा। नमन हुए सजल नयन, नमन है प्राण देश का, अमर शहीद लिख गए अमर निशान देश का। अमर शहीद लिख गए अमर निशान देश का। और कैसी फांसियां थी वो, कि फांसियां जो प्राण के प्रभाती गीत गा रही, फांसियां जो कंठ स्वर को दिव्य तट बना रही, फांसियां जो पुण्य की भगीरथी बनी यहाँ, फांसियां जो देश हेतु समरथी बनी यहाँ। फांसियों के स्वप्न की स्वतंत्रता प्रणम्य है, फांसियों पे टंग गई वो गर्दनें भी धन्य है। गा रहा तिरंगा आज क्रांति गान देश का, अमर शहीद लिख गए अमर निशान देश का।
अमर शहीद लिख गए अमर निशान देश का। आइए अब चलते हैं हम रिटायर्ड प्रिंसिपल साहब की तरफ। आप हैं डॉक्टर जसबीर ग्रोवर जी और हमारे बीच हरियाणा से उपस्थित हुए हैं काव्य पंखुड़ी शीर्षक से बनाए जाने वाले सेगमेंट के तहत। और ये आपके समक्ष जो रचना सुनाने जा रहे हैं उसका शीर्षक है माँ तुम हो विधाता की अनुपम कृति। काव्य पंखुड़ी में हम सुनते हैं माँ की आराधना में इन पावन अल्फाजों को। मैं डॉक्टर जसबीर ग्रोवर यश, चरखी दादरी, हरियाणा, प्राचार्य DR के आदर्श विद्या मंदिर, आपके सामने एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ जिसका शीर्षक है अनुपम कृति। माँ तुम हो विधाता की अनुपम कृति, विधाता की ऐसी रचना जो निर्मित करती सुंदर रचना। तुम्हारी रचना तुमसे ही छवि पाती, एक शानदार सलोना स्वरूप दिखाती। माँ तुम हो विधाता की अनुपम कृति। तुमने ईश्वर को भी जाया, तुमने ईश्वर को भी जाया, तभी तो ईश्वर समरूप पाया। तुम्हें बनाकर उसने गौरव पाया, नतमस्तक वह स्वयं शर्माया। माँ तुम हो विधाता की अनुपम कृति। माँ को ना बांधो दिन के अंदर, माँ को ना बांधो दिन के अंदर, माँ तो है हर पल पल का गुंजन। हर सांस में एहसास सी समाई, हर दर्द का बन जाती है दवाई। माँ तुम हो विधाता की अनुपम कृति। दुख दर्द पीड़ा को सहकर, दुख दर्द पीड़ा को सहकर सिंचित करती हो संतति को। तन मन धन सब न्योछावर कर सब रूप को प्रफुल्लित करती हो। माँ तुम हो विधाता की अनुपम कृति। वात्सल्य है कूट कूट समाया, करुण के स्रोत ने अंतर जगाया। हास्य दुनिया में बिखराया, वीर तन मन की शोभा पाया। माँ तुम हो विधाता की अनुभव कृति। तुम जब साथ छोड़ हो देती, क्या पल भर भी ओझल होती। नील गगन में छुप छुप रोती, संतति जब जब दर्द में होती। माँ तुम हो विधाता की अनुपम कृति। रति श्रृंगार की मिश्रण हो तुम, ओज वीर का अद्भुत संगम। विभत्स भयानक छू न पाए, शांत हृदय पट की शोभा बढ़ाता। माँ तुम हो विधाता की अनुपम कृति। माँ तुम हो विधाता की अनुपम कृति। आपने अभी हमारे 2 कवि साथियों को सुना। आइए अब हम चलते हैं तीसरे कवि साथी की तरफ। तीसरा कवि साथी आपके समक्ष अपनी रचनाओं को विविध सेगमेंट में प्रस्तुत करने की इजाजत चाहता है। और ये विविध वो सेगमेंट है जिसमें हम आपकी कविताओं को आपकी आवाज के साथ, आपकी चित्रावली के साथ इस स्क्रीन पर दर्शाते हैं। सुनते हैं आज कौन कवि साथी अपनी रचना लेकर आपकी महफिल में उपस्थित होने जा रहा है। आबू पर्वत पर तपस्वियां रहते हैं, आप कभी सुना? पर मैंने तो देखा। आबू में मधुवन है, उधर भगवान आए हैं, जीवन को खूब सजाया है। हे भगवान, आपका आगमन मधुबन में हुआ है। अब तो ये मिलन होता हर कल्प में, होता हर कल्प में। वाह वाह बाबा, वाह वाह ड्रामा। आप है आए प्यारे शिव बाबा, हमें आप समान बनाने, हमें आप समान बनाने। आप बारंबार आना, हमें भरपूर करना, हमें भरपूर करना। मधुवन आओ, खुशियाँ पाओ, खुशियाँ पाके झूमो नाचो गाओ। मधुवन निवासियाँ कहते हैं आओ आओ, बार बार आओ। तब दिल कहता है मधुवन से मत जाओ, मधुवन से मत जाओ। सुनो सुनो, सुनाओ सुनाओ, यहाँ प्यार के आंसू डिब्बी में डालो, प्यार का आंसू डिब्बी में डालो।
पाना था जो पाओ। तो ये था आज का काव्य कुंज। आशा है आपको हमारा यह कार्यक्रम पसंद आ रहा होगा। काव्य कुंज में आप भी अपनी रचनाओं के साथ सादर आमंत्रित हैं। यदि आपके अंदर भी ललक है काव्य पाठ की, आपके अंदर भी ललक है सारी दुनिया पर अपनी कविताओं के माध्यम से छा जाने की, अपनी भावनाओं को सारी दुनिया के साथ और सामने अभिव्यक्त करने की, तो नॉक कीजिए काव्य कुंज के पते पर और चले आइए इस स्क्रीन के माध्यम से जन जन के बीच अपनी कविता पहुंचाने के लिए। फिलहाल आज्ञा दीजिए प्रोफेसर राजीव शर्मा को। नमस्कार।